निर्देश कुमार शास्त्री चैनल में आपका स्वागत है। आप देख रहे हैं हमारे नए नए वीडियो देखने के लिए हमारे शास्त्री चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और साथ में बेल आइकन को भी दबा दें, जिससे हमारे सभी आने वाले वीडियो आप तक पहुंच सकें। धन्यवाद। अरे गाना हो लला अनुज, जरा भजन समर के गाना। अरे गाना हो जरा भजन समर के गाना। अरे गाना हो जरा भजन समर के गाना। अब गाना हो जरा भजन समर के गाना। ये होली आप तक पहुंच रही है संजय शास्त्री की आवाज में, नितिन कैसेट स्टूडियो की तरफ से। इसके रिकॉर्डिंग करता है सुग्रीव यादव जी। गाना हो जरा भजन समर के गाना। अरे गाना हो जरा भजन समर के गाना। अब गाना हो जरा भजन समर के गाना। अब गाना हो जरा भजन समर के गाना। अरे अंधकार और निर्गुण सिरगुण सुन लोक में मत गाना। पंडित जी और पारादिक धीरा विजयी की मोए कथा मत समझाना। सोई सुग्रीव रे नरसी बात परीक्षत लीला। सोई भैया रे नरसी बात परीक्षत लीला। अब फिर जबा मत लाना हो जरा भजन समर के गाना। अरे गाना हो जरा भजन समर के गाना। अब गाना हो जरा भजन समर के गाना। अब गाना हो जरा भजन समर के गाना। और कैसे लला अनुज? कैसे गुरुदेव? अरे ध्रुव प्रहलाद हरिश्चंद्र लीला चंद्र भरतरी मत गाना। और मोर ध्वनि और कृष्ण सुदामा की गाथा तुम मत गाना। कोई भैया रे ज्ञान गुड़ और तालव कुंजी। कोई वीरन रे ज्ञान गुड़ और तालव कुंजी। अब सृष्टि मती रचाना हो जरा भजन समर के गाना। अरे गाना हो जरा भजन समर के गाना। अब गाना हो जरा भजन समर के गाना। अब गाना हो जरा भजन समर के गाना। और सुना होली वाले भैया सुन रहे? अरे गौतम ऋषि और कंस कृष्ण राधा का लेना नाम नहीं। हो रही है। अरे रसिया और हरदौल कुमार लीला गाने का काम नहीं। कोई भैया रे आला ढोला के गाने में। अब प्रथा मथा बढ़ाना हो जरा भजन समर के गाना। अरे गाना हो जरा भजन समर के गाना। गाना हो जरा भजन समर के गाना। अब गाना हो जरा भजन समर के गाना। और सुनो अंत में क्या लिखा है अंत कड़ी में? क्या लिखा है?